नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका प्रोमिला का हुनर में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, वीडियो देखने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करना और बेल बटन को प्रेस ज़रूर करना ताकि आने वाली हर नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच सके। बोट नेक डिज़ाइन और कटिंग शेयर कर रही हूँ। चौड़ाई मैंने 4.5 इंच ली है और लंबाई भी 4.5 इंच और नीचे 2.5 इंच मैंने की होल के लिए लिया है। इस तरह बॉक्स बना के रेडी करके और इसकी कटिंग कर लेंगे। ऐसे बॉक्स बनाया और कटिंग किया, नीचे 2.5 इंच का निशान लगा के और बिल्कुल 1/4 इंच लीफ की तरह निशान लगा लिया। टोटल हमारा ऊपर से नीचे तक 7 इंच का हो गया ये, क्योंकि तैयार 6.5 इंच रह जाएगा। आधा इंच ऊपर सिलाई में जाएगा और थोड़ा सा 1/4 इंच हम कटिंग करते वक्त भी छोड़ते हैं। इस तरह लीफ का निशान लगाया ऐसे, और यहाँ से बीच से सेंटर से 2 इंच का निशान लगा के और फिर जहाँ तक आपकी शेप अच्छी आए उस तरह आप निशान लगा के और इसकी कटिंग कर लें ऐसे। ऐसे मार्किंग करके और 1 इंच या 1.25 इंच जितना आप चाहें उतना बाहर के निशान लगा के और फिर इसकी कटिंग कर लें। ऐसे बाहर से मार्किंग की इस तरह छोटे छोटे डॉट लगा के और फिर फाइनली आपको जिस शेप में चाहिए बाहर से कट कर लें। मैंने ऐसे कर लिया, पहले बाहर का किया, उसके बाद अंदर का भी कर लेंगे इस तरह। ये ऐसे अंदर का कर लिया। हम नीचे बिल्कुल जो 1/4 इंच पे निशान लगाया हुआ है इस तरह इसको भी कट कर लेंगे और कटिंग के बाद कुछ ऐसे शेप आ जाएगी इसकी। ये ऐसे, ये मैंने कागज़ पे कटिंग करके दिखाया है। मैंने इस तरह कपड़े पे कट करके और फैब्रिक के ऊपर चिपका के, चिपकने वाली टैटून थी ये, और इस तरह पूरा ये 9 इंच का हो गया बीच का। तो बीच में मार्किंग करके 4.5 एक तरफ, 4.5 एक तरफ इस तरह निशान लगा के बीच में कट करके और अब सेंटर में गले को रख के दोनों साइड एक तरफ होंगी इसकी, अंदर की तरफ दोनों सीधी साइड, और इस तरह इसको सिलाई करके तैयार कर लेंगे हम। बिल्कुल किनारे पे सिलाई लगानी है, टैटून के ऊपर नहीं। सेंटर का ध्यान रखते हुए किनारे किनारे और इस तरह पूरे गले पे सिलाई लगा लेंगे ऐसे। बिल्कुल आराम आराम से लगाएंगे तो उतनी ही सफाई से तैयार होएगा। ऑल पिन लगा रखी थी मैंने, बिल्कुल सेंटर का ध्यान रखते हुए बीच से भी बुकरम के बिल्कुल किनारे किनारे लगाना है निशान इस तरह। ये देखो बिल्कुल साथ साथ। अगर हम बुकरम के ऊपर सिलाई करेंगे तो उसमें इतनी फिनिशिंग नहीं आती। किनारे किनारे सिलाई लगाने से बड़ी अच्छी फिनिशिंग आती है फिर गले में। जैसे
इस साइड लगाई है सिलाई, इसी तरह दूसरी साइड भी ऐसे ही खींचना नहीं, ऊपर नीचे का कोई सा भी। इसी तरह ये बिल्कुल ऊपर तक ऐसे सिलाई लगा लेनी है। ऐसे लगा ली मैंने। इसी तरह इसको 1/4 इंच की कटिंग करके और पलट के प्रेस करके पूरा तैयार करके फिर दिखाती हूँ। आप सभी को कैसा लगा देखकर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आजकल इस तरह के बोट नेक बहुत फैशन में हैं, तो अलग अलग तरह के मैं और भी बनाऊँगी। सिलाई कंप्लीट होने के बाद 1/4 इंच मार्जिन छोड़ के और इस तरह कटिंग कर ले। पहले सारा ये राउंड राउंड का कट करके उसके बाद बीच में सिलाई का ध्यान रखते हुए ऐसे सिलाई ना कटे, बड़े आराम से फिर इसमें छोटे छोटे यूँ कट लगा के और इसको पलट के और प्रेस कर लेंगे। इस तरह हमारा गला तैयार हो जाएगा। दोस्तों प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैंने जो बॉर्डर होता है साइड में उसका भी इस तरह डिज़ाइन बना रखा है। आप सभी के साथ की बहुत ज़रूरत है मुझे। बॉर्डर को भी हम कई तरह ऐसे ही डिज़ाइन बना के तैयार कर सकते हैं। ये मैंने पूरे कमीज़ रेडी होने के बाद दिखाया हुआ है। आपको पसंद आए तो आप भी बना सकते हैं। जल्दी मिलूँगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अब इसमें छोटे छोटे कट लगा के और गले को पलट के और प्रेस करके तैयार करके मैं दिखाती हूँ। इसी तरह अपना साथ बनाए रखना और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलना। थैंक यू सो मच। अब इसको पलट के प्रेस से तैयार करके फिर दिखाती हूँ मैं आपको। कंप्लीट होने के बाद ऐसा बनाइए दोस्तों। पसंद आए तो प्लीज़ शेयर करना,